अगर ऐसा ही चलता रहा तो अभी तो सिर्फ राजस्थान और मध्य प्रदेश से केसेस आए, इसके बाद शायद ऑल ओवर इंडिया से आएंगे। 14 बच्चों की जान जा चुकी है कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप पीने के बाद, क्योंकि मैनेजमेंट और रेगुलेशन हमारी कंट्री का अच्छा है ही नहीं। वो ये रहा है कि कफ सिरप्स के अंदर डायथाइल ग्लाइकोल का यूज किया जा रहा है, जो कि इंडस्ट्रियल इंटॉक्सिकेंट है, लेकिन इसको WHO के द्वारा मंजूरी दी गई है कि इसको कफ सिरप्स के अंदर यूज किया जा सकता है, लेकिन इसकी लिमिट सेट की गई है जो कि है 0.1%। लेकिन इंडिया के अंदर रेगुलेशन और मैनेजमेंट सही ना होने की वजह से कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप के अंदर इसका यूज 48.6% तक किया जा रहा है। ये जो 14 बच्चों का नंबर है, ये सिर्फ उन्हीं का नंबर है जिनके पेरेंट्स को शायद ये एहसास हो गया था कि उनके बच्चों की जो डेथ है वो कफ सिरप की वजह से हुई है। इसके अलावा भी बहुत जाने गई होंगी, लेकिन शायद उनके पेरेंट्स इसका कारण कुछ और समझ रहे होंगे। मतलब कितनी कॉन्ट्राडिक्टिंग बात है कि हम वन ऑफ द हाईएस्ट एक्सपोर्टर्स हैं फार्मास्यूटिकल्स के, लेकिन शायद हम अपनी कंट्री के अंदर ही इसको अच्छे से रेगुलेट नहीं कर पा रहे। और अपनी कंट्री का तो छोड़ो, उज्बेकिस्तान, गैम्बिया और कैमरून के अंदर भी ऐसे इंसिडेंट्स आ चुके हैं। मतलब हमारा फोकस क्वांटिटी पर है, क्वालिटी पर नहीं। इसलिए जितना जल्दी हो सके स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट को इसके अगेंस्ट में सीरियस एक्शन लेना पड़ेगा।